हेलो दोस्तों, इस दुनिया में एक ऐसा भी पक्षी है जो कभी भी अपने पैर जमीन पर नहीं रखता। चलिए आज इस पक्षी के बारे में जानते हैं। हरियल नाम का यह पक्षी कभी भी जमीन पर पैर नहीं रखता। यह बरगद और पीपल के पेड़ों पर अपना घोंसला बनाता है। इसका आकार कबूतर जैसा होता है। इस पक्षी का रंग ग्रे और हरा होता है। इस पक्षी का आकार 29 सेंटीमीटर से लेकर 33 सेंटीमीटर तक होता है। इसका वजन मात्र 225 ग्राम से 260 ग्राम के बीच होता है। इसके पंखों का फैलाव 17 से 19 सेंटीमीटर लंबा होता है। इसके शरीर का रंग हल्का पीला होता है। ये एक बार में 2 ही अंडे देते हैं। इन अंडों का रंग चमकीला सफेद होता है। ये पक्षी भारत के अलावा पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, बर्मा, चीन आदि देशों में भी पाया जाता है।